चिंटू बेटा चलो ब्रश कर लो। मम्मी मुझे नहीं ब्रश करनी है, आप जाके कर लो ब्रश, मुझे नहीं करनी है ब्रश। मैं बोल रहा हूँ मुझे नहीं करनी है ब्रश, आप जाओ यहाँ से, मुझे खाना है, भूख लगी है मुझे बहुत ज्यादा। अरे मम्मी मम्मी इससे इसको ब्रश करके दो, इसे ये बहुत पसंद है। अच्छा मुझे पहले बोलना चाहिए था। अरे अभी जल्दी ब्रश कर दो, मुझे बहुत भूख लगी है। हाँ मैं कर रहा हूँ ब्रश, अभी देखना बहुत चमक जाएगी तुम्हारी दांत, फिर तुम खाना खाना। हाँ जल्दी करो।